वेलकम बैक इन आवर चैनल चैलेंज क्वीन ज्योति। हाँ जी, मैंने शॉर्ट कर दिया है नेम कट करके, बिकॉज बहुत लंबा था और सर्च में भी नहीं आ रहा था और काफ़ी लोग बोल रहे थे इतना लंबा नेम है, तो इसीलिए मैंने अभी उसको कट करके ज्योति रख दिया। पहले मैंने जेएस रखा था, बट ज्योति ज़्यादा बेटर लगता है, साउंड करता है सुनने में। कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे। तो आप सब लोगों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी ब्रश चैलेंज के लिए, तो मैं आ गई हूँ आप सब लोगों के सामने ब्रश चैलेंज लेके। सो टुडे आई एम गोइंग टू डू ब्रश चैलेंज विद दिस थम्स अप कोल्ड ड्रिंक, हार्ड कोल्ड ड्रिंक है ये। और काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास कोल्ड ड्रिंक की, जो मैं अभी आ गई हूँ लेने, क्योंकि मुझे है ना कोल्ड ड्रिंक से थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, इसीलिए मैं कोल्ड ड्रिंक अवॉइड करती हूँ कि ना करूँ कोल्ड ड्रिंक से। लेकिन फिर भी आप सब लोगों की बहुत बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम ब्रप्स करो, बहुत टाइम से आप हिकअप्स कर रहे हो। तो ठीक है, आप सब लोग मेरे से रिक्वेस्ट करो और मैं पूरी ना करूँ, ऐसा हो सकता है? कभी नहीं। तो चलिए वीडियो कर देते हैं स्टार्ट। उससे पहले एक रिक्वेस्ट, वीडियो आए पसंद तो लाइक कमेंट तो ज़रूर करनी ही करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है आपको वीडियोज़ अपने ग्रुप्स में, अपने फ्रेंड्स में, अपने जो भी जिनको अच्छे लगते हैं चैलेंजेस। और एक और चीज़, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पर क्लिक कर देना। उससे होगा क्या कि मेरे सारे वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिल सकेंगे। तो गाइज़ ये मेरी रिक्वेस्ट भी है और आपसे यार प्लीज़ एक मतलब कुछ भी समझ लो इस चीज़ को कि जल्दी जल्दी मुझे मतलब जल्दी जल्दी करो सब्सक्राइब और वीडियो को थोड़ा सा सपोर्ट और करो, पुश करो थोड़ा मुझे, ताकि मुझे है ना जल्दी से मैं कंप्लीट कर पाऊँ मेरे जो भी क्राइटेरिया है वो। और आप सब लोग कम मुझे सपोर्ट बहुत कम करते हो और वीडियोस को बहुत कम शेयर करते हो। तो चलिए स्टार्ट कर देती हूँ वीडियो। तो मैं इसको यहाँ पे बहुत कम पीती हूँ मैं कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह। जब से मैंने ये चैलेंजेस वगैरह स्टार्ट किए ना, तब से ही मैं सिर्फ चैलेंज के लिए ही कोल्ड ड्रिंक्स लाती हूँ और लेती हूँ, वरना मैं कभी नहीं लेती। और आप सब लोगों को मेरे हिकअप्स और ब्रश इतने ज़्यादा पसंद है, तो उसके लिए थैंक यू सो मच। इतना गंदा वाला होता है इसको पीने के बाद जो बर्ड्स आते हैं उनसे। सॉरी।
एक तो ठंडी और ऊपर से ठंडी कोल्ड ड्रिंक, तो सर्दी लगने लगी मुझे।
तो मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी लॉन्ग वीडियो बनाओ 15 मिनट का 12 मिनट का। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ज़रूर लाइक करना और प्लीज़ यार शेयर ज़रूर कर दिया करो आपके ग्रुप और कुछ ऐसा हो तो। मुझे एक कमेंट भी आई थी कि क्या मैम हम शेयर कर सकते हैं। तो आप मेरा वीडियो मतलब जहाँ पे मुझे वॉच टाइम मिले वहाँ आप शेयर कर सकते हो, बट आप अपने किसी अदर्स प्लेटफॉर्म पे ऐसे पे शेयर कर रहे हो कि मुझे उसका कोई प्रॉफिट नहीं मिल रहा है, तो प्लीज़ मत करना, क्योंकि इससे दूसरे की मेहनत को भी नुकसान होता है। और आई होप आप सब में से कोई भी ऐसा नहीं करेगा। और पहले मेरे काफ़ी सारे वीडियोस जो मेरा लास्ट चैनल था उस पर मैंने डाले हुए थे, वो काफ़ी सारे वीडियोस यूज़ किए हैं, लेकिन उसका आपको कोई फ़ायदा मिलेगा नहीं। हाँ, अगर आप किसी प्लेटफॉर्म पे कर रहे हो तो प्लीज़ मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। चलिए बाय बाय, मिलती हूँ मैं फिर किसी नेक्स्ट चैलेंजिंग वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, लव यू ऑल।